स्वागत है तुहाडा मेरे यूट्यूब चैनल से। अज आपां तुहाडे नाल शेयर करांगे एक होम रैमडी जो कि तुसीं सर्दी दे विच खांसी दे लई अपने बच्चों नूं बना के दे सकदे हो। इस होम रैमडी दे ये तुहानूं ईजीली तो बाहर खेत तो मिल जाएगा। इनू पुट्ठ कंडा कहते हैं। ये तुसीं लै आना, इनू अगों अगों तोड़ लेना गा, ठीक है। जो ये अगे अगे फ्लावर ने बने हुए ने ना, बस इन्हें तोड़ लेना है। यही फ्लावरां नूं तोड़ लेना बस कल्ले ने जो अगे बने हुए ने। क्योंकि ये बहुत तिखे तिखे ये कंडे जे लगे हुए हैं जो कि बहुत देख के जो तोड़ने पै रहे हैं। जी तो बच्चों को आम ही प्रॉब्लम रही है। तुसीं बार बार जोड़े मैडिसन आ स्टीरोड आ जोड़े बच्चों तुसीं बार बार नहीं दे सकते क्योंकि उन्होंने इम्यूनिटी नहीं इन्नी होंगी ना। कि ना दे सकते हैं। लो जी अपने अगे अगे वाले सारे इन्हों के फुल के जोड़े तोड़ ले ने। लो जी आप सारे अगे अगे वाले फ्लावर से तोड़ ले ने। हुण आप इन्हों रोस्ट करांगे। हुण आप इन्हों तवे उपर पा के रोस्ट करांगे जिन्ना टाइम ब्लैक नहीं होंगे। ब्लैक बना के ना इन्हों का पाउडर बनाना अपने। रोस्ट कर लिया, ब्लैक हो गया। हुण आपां इन्हां दा इहदा पाउडर बनावांगे। तुसीं इस तरह रोस्ट करके बरीक पीस के ना पाउडर तैयार कर लेना गा जिद्दां मैं बनाया वा पाउडर। काली मिर्च लई आपां ने, नमक लिया, काला नमक लिया थोड़ा जा, ते अदरक आपां ने ग्राइंड करके अदरक दा आपां ने रस जिहड़ा पानी आ कढ़ के रखिया होया। ये तुहाडे लिए ऑप्शन आ, तुसीं पाउणा गा नहीं पाउणा। ते शहद लिया, शहद दे विच सारियां चीज़ां तुसीं मिक्स करके स्टोर करके भी रख सकते हो। तो जे चाहो तो तुसीं एट ए टाइम भी अपने बच्चे नूं शहद दे विच मिला के दे सकते हो। ਇਹਦੇ ਨਾਲ खांसी ते सर्दी तो बच्चे मैडिसन देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਸਟੋਰ ਕਰਕੇ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਪਲੀਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਐਂਡ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਮਾਈ ਚੈਨਲ। ਥੈਂਕ ਯੂ।